नमस्ते दोस्तों, आप सभी को फिर से एक बार स्वागत है हमारे चैनल वाई ऑर्गेनिक्स पे। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे कभी कभी रक्षक भी भक्षक बन सकते हैं, यानी प्रोटेक्टर भी डिस्ट्रॉयर बन सकते हैं। और वो है, आप जैसे कि ये पेड़ देख रहे हैं, तो जब इस पेड़ को लगाया गया होगा, ये पेड़ मोस्टली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा लगाया गया है। तो जब मोस्टली आप देखते हैं कि जब नर्सरी प्लांट की जाती है, जब किसी पेड़ को जाता है उसको प्रोटेक्शन के लिए ट्री गार्ड लगाया जाता है। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे, इस पेड़ में भी एक बहुत ही शानदार ट्री गार्ड लगा हुआ है। अब देखिए, जैसे ये ट्री गार्ड लगा है, लेकिन इस ट्री गार्ड को किसी ने बाद में निकाला नहीं और ये ट्री गार्ड यहीं पे रह गया है। इस वजह से क्या हुआ है कि जो इस ट्री गार्ड की वजह से आप देखेंगे, इस ट्री गार्ड की जो पूरे लोहे की प्लेट्स हैं, इनने पेड़ को पूरा काटना शुरू कर, क्योंकि पेड़ को जगह नहीं मिली ग्रो होने की, तो वो धीरे धीरे काटना शुरू कर दिया पेड़ को इस तरफ से और इस तरफ से, जिस वजह से ये पेड़ की जो ग्रोथ है वो स्लो हो गई है। और इस ट्री गार्ड की वजह से इस पेड़ को डैमेज हो रहा है। और ये भी रहता है कि इसकी वजह से पेड़ मर भी सकता है इन फ्यूचर, क्योंकि जैसे जैसे इसका इन्फेक्शन फैलेगा, फिर ये आयरन का इन्फेक्शन जब उसमें जाएगा, इस वजह से पेड़ की जो लाइफ है वो बहुत कम हो जाएगी। और ये जो अभी आपको हरा भरा पेड़ दिख रहा है, ये पेड़ हरा भरा नहीं रहेगा। और यहाँ पे एक ही पेड़ नहीं है, वहाँ पे भी एक पेड़ पे ट्री गार्ड लगा हुआ है, यहाँ पे भी पेड़ पे ट्री गार्ड लगा है जो काटा नहीं गया है। तो ये प्रॉब्लम ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही जगह पे, ये बहुत जगह पे है। तो ये मैं अपील भी करूँ कि अगर आप कहीं ट्री गार्ड देखते हैं, जब वो पेड़ बड़ा हो जाए, स्मॉल लेवल पे तो एक ट्री गार्ड की ज़रूरत है जानवरों से, मवेशियों से, जो भी है, लेकिन जब बड़े हो जाएं तो इन ट्री गार्ड को काट ज़रूर दीजिए, क्योंकि इन ट्री गार्डों की वजह से इन पेड़ की जो लाइफ है वो कम हो जाती है और ये ग्रो भी अच्छे से नहीं कर पाते हैं। तो हम भी क्या कर रहे हैं कि इसमें प्रयास कर रहे हैं कि हम कटर की मदद से इन सारे ट्री गार्ड्स को कट करेंगे। तो वाई ऑर्गेनिक्स में हम ऐसे ही कुछ खास इनिशिएटिव हमेशा लेते रहते हैं, जिससे हम अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट और प्रमोट कर सकें। और ऐसे ही इनिशिएटिव हम आगे भी लेते रहेंगे। हमारे कंटेंट अगर आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, शेयर करें हमारे चैनल को, हमारे कंटेंट को, और सब्सक्राइब करना ना भूलें।